السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد میرے محترم بھائیو دوستو بہنوں بچوں بچیوں اور تمام امت مسلمہ اور خاص طور پر اہل پاکستان ہم سب کے لیے مبارک موقع ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں رمضان کے استقبال کے لیے اللہ نے ہمیں مہلت دی, ہم زندہ ہیں اور اللہ کرے کہ رمضان سارا سب کو نصیب ہو. رمضان ایک خاص مہینہ ہے جو اللہ کی رحمتوں کو لینے کا ہے. اللہ تعالیٰ کا عرش پہلے آسمان پر آ جاتا ہے, جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں, جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں. یہ پہلے کسی امت کے لیے نہیں تھا. ان کا روزہ مشقت والا تھا, افطاری سے افطاری. ہمارا روزہ اس کے مقابلے میں بہت آسان ہے, سحری بھی افطاری بھی. ان کی نماز تراویح نہیں تھی, ہماری نماز تراویح ہے قرآن سننے کے لیے, قرآن کو زندہ رکھنے کے لیے. تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اعلان ہوتا ہے 24 گھنٹے دن رات, یہ اعلان ہوتا ہے هل من مستغفر فأغفر له هل من تائب فأتوب عليه هل من سائل فأعطيه. یہ تین آوازیں 24 گھنٹے چلتی ہیں اور آسمانوں پر کوئی ہے معافی مانگنے والا میں اسے معاف کروں, کوئی ہے توبہ کرنے والا میں اس کی توبہ کو قبول کروں, کوئی ہے مجھ سے مانگنے والا کہ میں اسے عطا کروں. اور پھر ایک فرشتہ اعلان کرتا ہے یا باغ الخیر اقبل, اے نیکی کے چاہنے والے زور لگا آگے بڑھا. اور دوسرا فرشتہ اعلان کرتا ہے یا باغ الشر ادبر, اے گناہوں میں ڈوبے ہوئے انسان واپس آ جا, اللہ کی چھاؤں میں آ جا, اللہ کی رحمت میں آ جا, اللہ کی بخشش کی چادر میں اپنے آپ کو چھپا لے. اور اس میں فرض 70 فرض کے برابر ہو جاتا ہے, نفل فرض کے برابر ہو جاتا ہے. اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام کا فرمان ہے کہ کوئی شخص ایک فرض روزہ چھوڑ دے پھر اس کی قضاء میں قیامت تک عملی نفلی روزے رکھتا رہے تو اس ایک فرض کو نہیں پہنچ سکتا. تو سارے دوستوں سے درخواست ہے کہ روزے کا اہتمام فرمائیں اور اللہ کی رحمت کو لوٹ لیں. اور میں ایک حدیث سناتا ہوں کہ میرے نبی نے کس طرح رمضان کا استقبال کیا. آپ ممبر پر تشریف لائے, خصوصی طور پر جمع کیا, یا جمعہ کا خطبہ تھا تو آپ خطبہ بیٹھ کے نہیں دیتے تھے, کھڑے ہو کے دیتے تھے, چونکہ آپ کا خطبہ مختصر ہوتا تھا. تو آپ نے فرمایا ماذا یستقبلکم وماذا تستقبلون, وہ کون آ رہا ہے, مفہوم ہے لفظی ترجمانی مفہوم ادھر. انہوں نے کہا وہ کون آ رہا ہے اور تم کس کی طرف جا رہے ہو. سب یوں یوں ہو گئے. پھر آپ نے کہا ماذا یستقبلکم وماذا تستقبلون, وہ کون آ رہا ہے اور تم کس کی طرف جا رہے ہو. سارے صحابہ میں ہلچل مچ گئی. تیسری دفعہ ماذا یستقبلکم وماذا تستقبلون, وہ کون آ رہا ہے کس کی طرف جا رہے ہو. سارے پیچھے مڑ مڑ کے دیکھیں, پیچھے تو کوئی بھی نہیں, تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوئے علیہ السلام. انہوں نے فرمایا یا رسول اللہ اوحی النزل, یا رسول اللہ کوئی وحی آئی ہے. آپ نے فرمایا لا, کن نہیں. اعدو حضر, اللہ نے آپ کو آنکھ دی ہے دیکھنے والی, تو کیا کوئی دشمن مدینے کی طرف آ رہا ہے اور آپ نے دیکھ لیا ہے اور وہ ہم پر حملہ کرنے آ رہا ہے, ہم تیاری کریں. آپ نے کہا لا, نہیں یہ بھی نہیں. تو انہوں نے پوچھا بھائی یا رسول اللہ کون آ رہا ہے, تو آپ نے کہا رمضان آ رہا ہے. سبحان اللہ.
क्या खूबसूरत अंदाज था मुतवज्जे करने का, आज़मत बिठाने का, हिम्मत बिठाने का, रमज़ान आ रहा है। फिर आपने उसके फ़ज़ाइल सुनाए कि इसमें जन्नत के दरवाज़े खुल जाते हैं, जहन्नम के दरवाज़े बंद हो जाते हैं, और जन्नत की हूरें अल्लाह से दुआ करती हैं कि अल्लाह इस रमज़ान में अपने नेक बंदों में हमारे शोहर हमारे लिए मुंतखब फरमा और उनके ज़रिए हमारी आँखें ठंडी फरमा। और जहन्नम के सारे दरवाज़े बंद हो जाते हैं, शैतान कैद हो जाता है। और इस रमज़ान का मतलब है जलना, रमज़ा यरमुज़ जलना। सारे महीनों के नाम अरबों ने रखे, मुहर्रम, सफ़र, रबीउल अव्वल, रबीउल थानी से लेकर आखिर तक। रमज़ान का नाम अल्लाह ने कुरान में लिखा, शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल कुरान, कि ये अरशों पर इस महीने का नाम तय हुआ रमज़ान। तो इस महीने के नाम और रोज़े में क्या मुताबकत है, इनमें जोड़ क्या है कि रमज़ान जल जाना। इसमें जब कोई रोज़ा रखने वाला, रोज़ा रखने वाली जब रोज़े रखता जाता है तो उसके गुनाह पिछले साल के जलते जाते हैं, जलते जाते हैं, जलते जाते हैं, यहाँ तक अल्लाह जैसे लोहे को साफ़ किया जाता है आग से, और धातों को साफ़ किया जाता है आग से, और ज़ाहरी मैल को साफ़ किया जाता है पानी से। तो पूरे साल में जो गंदगियाँ हमारे अंदर घुस जाती हैं, कभी हसद, कभी बुग़्ज़, कभी कीना, कभी कुछ कभी कुछ, तो अल्लाह ताला उसको अंदर से खींच के बाहर निकाल के साफ कर देता है। और ईद की रात कहता है कि फरिश्तों से जिन मज़दूरों ने मज़दूरी पूरी कर दी हो तो उसका क्या, उसके साथ क्या होना चाहिए। तो सब ने अर्ज़ किया उसको मज़दूरी मिलनी चाहिए। तो फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं तुम गवाह रहो, मेरे बंदों ने दिन में रोज़ा रखा, रात को क़याम किया और मेरा कुरान सुना, मैं इस मजदूरी के बदले इनके सारे गुनाह माफ़ करता हूँ। तो मेरी दरख्वास्त है तमाम बहन भाइयों से कि हम इसकी तैयारी करें। एक तैयारी होती है ज़ाहरी, जो हम चीज़ें इकट्ठी करते हैं, एक तैयारी वो है जिसके बगैर हमारा रोज़ा कबूल नहीं होगा। मेरे नबी का फरमान है, चार आदमी ऐसे हैं जिनकी लैलतुल क़द्र में भी बख्शिश नहीं होती तो रमज़ान की बाकी रातें तो उससे अदना हैं, कि चार अगर किस्म के गुनाह चारों किसी में हो या एक किसी में हो, बख्शिश ना होने का मतलब ये है कि अगर वो तौबा नहीं करेगा तो उसका रोज़ा उससे माफ़ी नहीं दिला सकेगा। तौबा करने पर तो कुफ्र माफ़ हो जाता है, तौबा करने पर तो शिर्क माफ़ हो जाता है, हर बड़े से बड़ा गुनाह माफ़ हो जाता है। और अल्लाह की रहमत का बताऊँ, मेरे नबी का फरमान है, मा असर मन इस्तगफर वन आद फिल यौम सबईन मर्रतन। चंद दिन पहले एक नौजवान ने मुझे फ़ोन किया, मौलाना बड़ी तौबा करता हूँ फिर गुनाह हो जाता है, 10-15 दिन से ऊपर नहीं गुजरता फिर गुनाह हो जाता है, फिर तौबा करता हूँ तो ये तौबा का मजाक है, मेरी बख्शिश नहीं होगी। वो दौड़ दौड़ रोने लगा टेलीफोन पर। तो जब थोड़ा उसके आंसू रुके तो मैंने उसका, बेटा तो मैं कभी सुनाता हूँ कि मेरे नबी का फरमान है, जो दिन में 70 दफ़ा तौबा तोड़े, और 70 से मुराद 10-7-70 नहीं, अरबी में 70 से मुराद होता बेशुमार। मेरे नबी ने फरमाया कि जो दिन में 70 दफ़ा तौबा तोड़े और फिर तौबा कर ले सच्चे दिल के साथ, तो मेरे रब की नज़रों में वो महबूब है, वो उसका प्यारा है, चाहे वो बार बार तौबा तोड़ता है लेकिन उसके बाद वो रोता है, माफ़ी मांगता है, और आखिरी सांस तक अल्लाह ने तौबा का दरवाज़ा खुला रखा है। बाबू तौबत मफ्तूहुन मालम युगरगर, जब तक गले का वो घुंघरू बंद नहीं होता उस वक्त तक अल्लाह ताला बंदे की तौबा के लिए दरवाज़ा खोल के बैठा होता है। मौत नज़र आने लगे फिर कहे या अल्लाह मेरी तौबा, तो वो कबूल नहीं है, लेकिन उससे एक मिनट पहले उसे पता ना हो वो तौबा कर ले तो अल्लाह उसकी तौबा माफ़ करता है। मैं एक दफ़ा जमात में गया नवाबशाह, तो एक घर में बड़े वडेरों को इकट्ठा किया,
तो आखिर में मैं तौबा कराता हूँ, कहो या अल्लाह मेरी तौबा, या अल्लाह मेरी तौबा, या अल्लाह मेरी तौबा। तो उसमें एक वडेरा साहब थे, बड़ी बड़ी मूछें थीं, बड़ा हैवी वेट, उनकी आवाज़ सबसे बुलंद थी, या अल्लाह मेरी तौबा, या अल्लाह मेरी तौबा, या अल्लाह मेरी। और साथ रो रहे थे ज़ारो कतार, वाह मेरे रब। ये बयान था जोहर से पहले, वो घर गए हैं और रात को उनको हार्ट अटैक हुआ और उनका इंतकाल हो गया। सारी ज़िंदगी नाफरमानी में थी। मुझे लोगों ने बताया कि वो बड़े कोई अच्छा ज़िंदगी का रुख नहीं था, लेकिन मैं यकीन से कहता हूँ कि उस दिन की उनकी तौबा ने उनको अल्लाह की बारगाह में महबूब बना दिया, मुकर्रब बना दिया। तो मैं सिर्फ चार बातें हैं मेरे भाई बहनों। एक है मुदमिनु खमरिन, जो मुस्तकिल शराबी हो और शराब का आदि हो, उसकी रमज़ान के रोज़े से बख्शिश नहीं होती। आकुल्ले वालिदैही, जो वालदैन को पुरजे पुरजे कर दे। वालदैन का ऊंचा बोल कभी कभी बोला जाता है, कभी बदतमीजी हो जाती है, इसको नाफरमानी नहीं कहते। जो अपने वालदैन के दिल के टुकड़े टुकड़े आग फाड़ने को कहते हैं, या अल्लाह ताला ने, अल्लाह के नबी ने नाफरमानी का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं किया, बल्कि हुकूक़। हुकूक़ का मतलब मतलब किसी चीज़ को फाड़ के पुरजे पुरजे कर देना। तो जो जो माँ बाप को इतना ज़ख्मी करे, इतना ज़ख्मी करे कि उनकी आहें निकलें, उनके आंसू निकलें, इसकी भी बख्शिश नहीं होगी। तीसरा, जो क़ाते और रहम, जो रिश्तेदारों से लड़ता रहता हो, किसी से ना बना कर रखे, ना भाई से, ना बहनों से, ना चाचे से, ना मामे से, माँ और बाप की तरफ से जितने रिश्ते हैं वो रिश्ते ज़वेल अरहाम कहलाते हैं। जो उन रिश्तों को तोड़ता है और उनसे लड़ता भिड़ता है, अपने आप को सुपीरियर समझता है, ये सब गंद है, ये सब ऐसे हैं, एक उसकी बख्शिश नहीं होती। और चौथा है अलमुशाहन, जो दिल में किसी के लिए बुग़्ज़ पालता हो, नफ़रत रखता हो, हसद रखता हो। अलमुशाहन का लफ्ज़ इन सारी चीज़ों पर है। तो मेरे भाई बहनों, इसमें जो चीज़ सबसे ज़्यादा आम है ना, वो आखिरी है। हर आदमी शराबी नहीं है, अल्लाह का फजल है करोड़ों मुसलमानों ने कभी शराब को देखा भी नहीं है। हर आदमी माँ बाप का नाफरमान नहीं है, हर आदमी अपने रिश्तेदारों से लड़ा हुआ नहीं है, लेकिन हर आदमी अपने दिल में किसी न किसी का बुग़्ज़ पाले बैठा है, किसी न किसी की नफ़रत लिए बैठा है, किसी न किसी का हसद लिए बैठा है, किसी पर गुस्सा लिए बैठा है। ये चूँकि इंसान की फितरत है कि वो मनफी चीज़ों की तरफ जल्दी जाता है, नेगेटिविटी की तरफ ऐसे जाता है जैसे पानी ऊपर से नीचे, और पॉजिटिव चीज़ों की तरफ जाना मुश्किल होता है जैसे नीचे से ऊपर जाना। तो उसमें फिर आदमी फिसल जाता है। एक इस हमारे सोशल मीडिया ने इस तरह नफ़रत फैला दी है, झूठी बातें करके, झूठे उनवान लगा कर। तो मेरी गुजारिश है सारे बहन भाइयों से, हम रमज़ान की तैयारी करें। क्या तैयारी करें? हम अल्लाह ना करे कोई शराबी हो, कोई है तो अल्लाह के वास्ते तौबा कर ले। अल्लाह ना करे कि कोई माँ बाप का नाफरमान हो, हैं बहुत से हैं, कोई हैं तो वह तौबा कर लें। अल्लाह ना करे कोई रिश्तेदारों से लड़ता रहता हो, कोई है तो वो तौबा कर ले। मेरा रब ना करे कि हमारे दिलों में मैल हो, हम अपनी मैल को साफ़ कर लें। मेरे नबी ने फरमाया कि ए मेरे बेटे अनस, मेरी एक अजीम शान सुन्नत है, मैं शॉर्टकट करके बता रहा हूँ, अगर तू उस पर काबू पा गया तो तू जन्नत में मेरा साथी बन जाएगा। और वो ये है कि इस दिल को पूरी दुनिया के इंसानों के खोट से पाक कर दे। लैस फी कल्बिका गिश्शुन लिअहदिन फफ़अल। तो इस आखिरी मज़मून पर मैं गुजारिश करता हूँ, अपनी बात भी ख़त्म करता हूँ, कि हम एक दूसरे को मुआफ़ करें। चूँकि हमारा मुल्क तकसीम है बहुत से तबक़ात में, मज़हब के नाम पर भी बेशुमार तबक़ात है और नफ़रत से भरे हुए हैं, सियासत के नाम पर बेशुमार तबक़ात हैं, नफ़रत से भरे हुए हैं, कौम के नाम पर, ज़बान के नाम पर, और
बहमी आपस की रंजिशों के नाम पर छोटी छोटी बातों पर पूरा पाकिस्तान फिरा हूँ और कई दफ़ा फिरा हूँ। हमारे दिल बहुत ज़्यादा गंद से भरे हुए हैं, तो मैं सबके सामने हाथ जोड़ता हूँ, भाइयों अपने दिलों को साफ़ करो, सबको माफ़ करो। मैं सबसे पहले सारे सामाईन से माफ़ी मांगता हूँ कि अगर मेरी वजह से किसी मेरे भाई बहन का दिल दुखा हो, चूँकि बोलने वाला नबी नहीं होता, बोलने वाला इंसान होता है, और कभी भी नहीं हो सकता कि वो ख़ता ना करे, ये नामुमकिन है। सिर्फ वही की सिफत है ख़ता से पाक है, बाकी बड़ी से बड़ी किताब हो लिखने वाले या बोलने वाले की ज़बान हो, उससे ख़ता कबूल निकलता है। हमें उसकी अच्छी तावील करनी चाहिए। बहरहाल मेरी वजह से अगर किसी का दिल दुखा है, तो चूँकि कल हो सकता है रोज़ा हो जाए, वरना परसों का तो इंशाल्लाह यकीनी है, तो मुझे आप सब अल्लाह के लिए माफ़ फरमा दें। मैं नहीं चाहता हूँ कि मेरी वजह से मेरे किसी मुसलमान भाई बहन के दिल में कदूरत हो और मैं उसका सबब बनूं, तो मैं सबसे माफ़ी मांगता हूँ, हाथ जोड़ के माफ़ी मांगता हूँ और आपसे दुआ का तलबगार हूँ। चूँकि मैं हर वक्त बोलता हूँ, मेरी बात अल्लाह ताला लोगों तक पहुँचाता है, तो उसमें ऊंच नीच भी हो जाती है, गलत भी हो जाता है, सही भी हो जाता है, तो इसलिए सबसे पहले मैं अपनी तरफ से माफ़ी मांगता हूँ और मैं आपसे कहता हूँ सबको माफ़ कर दें। वो छोटी छोटी बातों पर, इससे मुझे खाने पे नहीं बुलाया, बोलचाल बंद हो गई, इससे मुझे सलाम नहीं किया, बोलचाल बंद हो गई, इतने छोटी छोटी बातों पे हमारी लड़ाइयाँ चल रही हैं, इसने हमें रिश्ता नहीं दिया, बोलचाल बंद हो गई, तो बहुत छोटी छोटी बातें हैं जिस पर लड़ाइयाँ शुरू हो जाती हैं, नफ़रतें शुरू हो जाती हैं। तो मेरी आप सबसे गुजारिश है कि हम रोज़े का अहतमाम करें, तरावी का अहतमाम करें। रमज़ान में कुरान उतरा और रमज़ान की सबसे बड़ी इबादत कुरान की तिलावत है। सारे ज़िक्र अज़कार सिवाय जो सुन्नत अज़कार हैं वो करके बस सारा दिन आप कुरान पढ़ें। मेरे एक दोस्त हैं, मेरे साथी थे रायमंड में, मौली सनाउल्ला साहब, वो रमज़ान में एक दिन में कुरान ख़त्म करते हैं। अब बीमार हो गए तो तीन दिन में करते हैं, उनका सारे साल का मामूल है, तीन दिन में कुरान ख़त्म करते थे। अब काफ़ी बीमार हैं, अब पता नहीं उनकी क्या सूरत हाल है, बांग्लादेश में होते हैं, लेकिन उनका आम मामूल था ज़्यादा से ज़्यादा एक हफ्ता कुरान ख़त्म। तो हम बाकी नफली इबादत, इशराक है, अवाबीन है, चाश्त है, सारा कुछ करें, लेकिन एक तरावी का अहतमाम करें कि हर सजदे पर 1,500 नेकी लिखी जाती है, और एक कुरान की तिलावत का अहतमाम करें। झूठ ना बोलें, गीबत ना करें, हसद ना करें, बोझ ना रखें, माँ बाप से नाराज़गी ना हो, शराब से दूरी हो, ये चंद चीज़ें हैं। और इस वक्त हम एक बड़ी मुश्किल से गुज़र रहे हैं, जो कि एक वबाई मरज़ की शक्ल में पूरी दुनिया पे छा गई है, और अल्लाह ताला ने एक ज़र्रे के सभी छोटे जरासीम के ज़रिए अल्लाह ने पूरी कायनात को हिला के दिखा दिया है कि रब समावात वल अर्द फस्तबर लिबादती ही हल तालम लहू समिया। क्या चैलेंज है इस लफ्ज़ में, अल्लाह कहता है कोई तेरे रब के मुकाबले में आने वाला है? सुभान अल्लाह। तो अल्लाह ने ताकतों को झुका दिया और उनके नाक ज़मीन पर रगड़वा दिए। तो इस वक्त ना हमारे मालदार लोग तकलीफ़ उठा रहे हैं। कई मेरे दोस्तों ने बताया कि अरबों रुपए का माल तैयार किया, क्योंकि हमारा सीज़न था और वो स्टॉक हो गया, सारा पैसा उसमें पड़ा हुआ है, ख़रीदार कोई नहीं है, उधार भी कोई नहीं लेता है। तो सबसे ज़्यादा जो मुतासर हैं वो हमारे गरीब लोग, दिहाड़ीदार और रोज़ाना की मेहनत करने वाले, रेड़ी वाले, छाबड़ी वाले, साइकिल पे फेरी लगाने वाले, और अपनी कुदाल लेकर चौक में बैठे होते हैं कि कोई काम पर ले जाए। तो मैं हाथ जोड़ता हूँ, अपनी ज़कात जितनी आप निकाल सकते हैं इन गरीबों को ढूंढ ढूंढ कर इनके घरों तक पहुँचाएँ। चूँकि एक लॉकडाउन की शक्ल बनी हुई है, तो
एहतियात से चलना फिरने की तो इजाज़त है, गवर्नमेंट ने दी हुई है। तो मेरी दरख्वास्त है कि इस वक्त ज़कात का सबसे ज़्यादा हकदार वो तबका है जिनके घर में फाके हैं और चूल्हे नहीं जल रहे, क्योंकि रोज़ की ताज़ा खाते थे। इस वक्त हमारे गरीब बहन भाई वो सबसे ज़्यादा आपकी ज़कात के हकदार हैं। खोल दो अपने तजोरियों के दरवाजे, वो अल्लाह के नाम पे दो। इस वक्त आपकी ज़कात, सदक़ात, खैरात सारी की सारी उनको जाती। खाने बना बना के भेजो, राशन के पैकेट बना के भेजो। ये इस वक्त आपकी नवाफिल से भी बड़ी इबादत है, और ज़कात तो वैसी फ़र्ज़ है। तो अल्लाह ताला मुझे आपको इस रमज़ान में ज़िंदा भी रखे और इसके आदाब के मुताबिक हमें काम करने की तौफीक दे।